अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मानी बाइक रिपेयरिंग में आपको खुशामदीद। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का टॉपिक है कि आपकी 70 का कार्बोरेटर ख़राब हो गया है, जापानी कार्बोरेटर है, उसको कैसे ठीक करना है। मैकेनिक हज़रात तो कहेंगे कि नया इंस्टॉल होगा, लेकिन हम आपको पुराना कार्बोरेटर जो ख़राब हो चुका है, जो पेट्रोल ओवरफ्लोइंग कर रहा है, जो हल्की रेस में नहीं खड़ा हो रहा, तो वाइब्रेट भी कर रहा है बहुत ज़्यादा, कैसे उसको ठीक करना है, वो सारा तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। आपने वीडियो आखिर तक देखनी है। इसके हमने सारे स्क्रू खोल दिए हैं, हर तरफ से हमने इसके स्क्रू खोल दिए हैं। इसको वॉश करने का आपको बहुत ही आसान तरीका बताएंगे और कार्बोरेटर को सही कैसे करना है। ये देखिए दोस्तों, इसकी ये ट्यूब ख़राब हो चुकी है। ये देखें, इसके अंदर ये देखें कट पड़ गया, यहाँ से ये कस गई है, ये देखें यहाँ से भी कस गई है। दोस्तों, हम आपको सारा तरीका बताएंगे इस वीडियो में कि आपने अपने कार्बोरेटर को कैसे सही करना है। मैकेनिक हज़रात तो आपको कह देंगे नया डाल दें, लेकिन हम पुराने कार्बोरेटर को ही सही करने का आपको तरीका बता देंगे। दोस्तों, सबसे पहले हमने इसको वॉश करना है। पेट्रोल लेना है थोड़ा सा, हमने ये थोड़ा सा पेट्रोल लेना है। पेट्रोल की मदद से हमने सबसे पहले इसको वॉश करना है। इसको हमने अच्छी तरह से सर्विस कर लेनी है। ये ऐसे एक छोटा ब्रश चाहिए हमें इसकी सर्विस करने के लिए। ये देखिए दोस्तों, ये दोस्तों इसके जितने भी स्क्रू के सुराख हैं वहाँ से हमने इसको पेट्रोल को वॉश के डाल के वॉश करना है। ये सारा कार्बोरेटर यहाँ से इसको, हमारे पास वो प्रेशर मशीन नहीं है, हम ब्रश के साथ ही साफ़ करते हैं। आपने देख लें, ये आपने अच्छी तरह से पहले कार्बोरेटर को वॉश करना है पेट्रोल के साथ। इसके ये फ्लूट है, फ्लूट को भी वॉश करना है अच्छी तरह से। दोस्तों, इसके जो स्क्रू है ना कार्बोरेटर के, ये देखिए इसके अंदर कितनी मैल आ गई हुई है। हमने इसको पेट्रोल लगा के एक छोटा सा रेगमाल लेना है, एक छोटा सा रेगमाल लेना है, उसको हमने इसको गीला कर लेना है। रेगमाल को ऐसे हमने रेगमाल को गीला करके इसके ऊपर हल्का हल्का सा पोला पोला सा करना है, ताकि इसके अंदर स्क्रैचेज ना आए। इसके अंदर स्क्रैचेज ना आए, सिर्फ इसके अंदर जो डस्ट जमी हुई है, कार्बन लगी हुई है, वो साफ़ हो जाए बस। ये देखिए बिल्कुल पोला पोला सा करना है। ये देखें, अब इसके अंदर से ये कार्बन जो जमी हुई थी वो उतर गई है। ये स्प्रिंग भी बहुत ज़्यादा गंदा है, इसको भी हम ऐसे, ये देखें साफ़ होने, ये देखें दोस्तों। आपने इसको साफ़ करने के बाद एक मरतबा फिर इसको पेट्रोल लगा देना है। पेट्रोल लगाने के बाद आपने इसको साफ़ कर लेना है ऐसे। दूसरा स्क्रू भी हम इसका निकालेंगे दोस्तों। ये दूसरा स्क्रू भी, इसके अंदर ये देखें कितनी ज़्यादा कार्बन जमी हुई है। ये देखें इसके अंदर कितनी कार्बन जमी हुई है। रेगमाल की मदद से हमने इसको पोला पोला लगाना है बस। ये देखें, ये दोस्तों देखे, इसको पोला सा आपने लगाना है ताकि स्क्रैचेस ना पड़े। ये देखिए साफ़ हो गया। इसका स्प्रिंग किधर गया? ये पड़ा स्प्रिंग, इसका स्प्रिंग भी साफ़ करना है आपने। ये देख ले कितना काला है, इसके अंदर कार्बन जमी हुई है, जिसकी वजह से कार्बोरेटर सही वर्क नहीं करता। दोस्तों ये भी साफ़ हो गया, बिल्कुल ज़बरदस्त साफ़ हो गया। दोस्तों, ये सुई ली है हमने, सुई की मदद से हमने इसके सुराखों के अंदर से ऐसे इसको सुई को निकालना है। ऐसे सुई के साथ ऐसे इसके सुराख खोल देने हैं अगर बंद है तो। ये देखें, इसके आपके सुराखों के अंदर ऐसे सुई लगानी है। ये साफ़ हो गया। एक मरतबा फिर इसके ऊपर आपने ये साफ़ कर दिया। दोस्तों, इसकी ये स्लाइड ट्यूब ख़राब है। ये देखें, ये यहाँ पे चल के ना, ये देखिए बिल्कुल निशान पड़ गए हुए हैं। ये भी निशान पड़ गए हुए हैं, ये भी निशान पड़ गए हुए हैं, जिसकी वजह से बाइक का रेस नहीं सही खड़ी रहती। बाइक पेट्रोल ज़्यादा करती है और इंजन शोर भी करता है, कार्बोरेटर भी शोर करता है। उसके अंदर ये ऐसे हिलती है कार्बोरेटर के अंदर। लिहाजा हमने ये स्लाइड ट्यूब चेंज करनी है। ये हमने एक बाजार से ये स्लाइड ट्यूब लेके आए हैं। ये देखिए जापानी स्लाइड ट्यूब है। ये देखिए बिल्कुल सही है, बिल्कुल देखिए बिल्कुल नहीं लेके आए हैं। ये देख लें, ये देखिए कितना फ़र्क है। ठीक है, बिल्कुल साफ़ सुथरी है। ये लगाएंगे तो कार्बोरेटर ज़बरदस्त हो जाएगा। ये हमने निकाल दी, चेंज कर दिया है। ये हम इसके ऊपर ये एडजस्ट करेंगे। दोस्तों, इसका ये नीडल वाल, इसको फ्लूट पिन भी कहते हैं। ये फ्लूट पिन, ये देखें इसकी, ये यहाँ से आगे से बिल्कुल ये कस गई है। ये हमने एक नई लेके आए क्रोनोफान की। ये क्रोनोफान की, ये देखें इसके अंदर डंडी कितनी लंबी है इसकी।
इसकी डंडी बहुत छोटी है, इसकी डंडी लंबी है। अब जो वो पेट्रोल ओवरफ्लोइंग करता है ना, इसकी वजह से करता है। ये वाला हमने न्यूट्रल वाल लगाना है, ये वाला हमने रिप्लेस कर देना है, ये लगाना है हमने न्यूट्रल वाल। ये 70 रुपये का आया बाज़ार से, ये इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद हमने इसका ये जेट भी साफ़ कर देना है। इसके अंदर भी हमने इसको सुई मार के चेक कर लेना है सुराख बंद तो नहीं है। इसके अंदर भी हमने ऐसे सुई मार के इसको सुराख को खोल देना है। इसको ऐसे सुराख को खोल देना है, इसकी सुई भी चेक कर लेनी है आपने। और इसके अंदर भी आपने ऐसे पेट्रोल डाल देना है। ये भी साफ़ हो गया दोस्तों। उसके बाद आ जाते हैं, ये तो है ढक्कन है उसका कार्बोरेटर का, इसको तो हमने वाश ना भी करें तो कोई बात। ये फिर भी वाश हो गया, ये भी वाश हो गया। देखें इसकी जो बहुत स्क्रैचेस पड़ चुके हैं इसकी सिलाई के अंदर, ये देख लें इसकी सिलाई के अंदर बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस पड़ के हैं। हमने ये वाली सिलाई भी चेंज कर देनी है। आप ये देखिए, हमने ये बाज़ार से लेके आए हैं ये वाली सिलाई, ये न्यू ब्रांड सिलाई हम इसके अंदर डाल रहे हैं, इंस्टॉल कर रहे हैं। ये देखिए, ये रिप्लेस कर देंगे। होंडा 70 की हमने ये वाली चैनियल ली है, ये उतार देंगे और ये लगा देंगे। ये प्याली भी कोली भी हमने साफ़ कर लेनी है, अच्छी तरह से वाश कर लेनी है ताकि कचरा ना हो। इसकी ये स्क्रू भी बिल्कुल वाश कर लेने हैं हमने। ये देखिए, इसका स्प्रिंग, सिलाई पिन का लॉक, ये भी सारा वाश कर लेना है। ये दोस्तों ये सारा कुछ हमने कर लिया। अब इसकी फिटिंग का तरीका भी आपको बता देते हैं दोस्तों। सबसे पहले हमने ये जो फ्लूट पिन ली है, फ्लूट पिन नई ये इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर। ये हमने फ्लूट के साथ इसको ऐसे लगा देना है। दोस्तों याद रहे कि जब भी आपकी बाइक का पेट्रोल ओवरफ्लो हो रहा हो तो आपने ये वाली पिन चेंज कर देनी है। ये वाली अगर फिर भी ओवरफ्लोइंग ना रुक रही हो तो आपने ये वाली पतरी जो है, ये वाली पतरी थोड़ी सी नीचे कर देनी है। थोड़ी सी पतरी नीचे कर देंगे तो इसकी ओवरफ्लोइंग रुक जाएगी। ये हमने ऐसे इसको ये लगा दिया, ये देख लें। इसके ऊपर हमने ऐसे इसको इंस्टॉल कर देना है। ये देखें, ये लगा दी दोस्तों। उसके बाद हमने इसका ये वाला बड़ा जेट लगा देना इधर। उसके बाद हमने इसका स्लो जेट लगा देना। ये लगे दोस्तों, ये इसका रेस का जेट लगा देना यहाँ से। दोस्तों सबसे अहम चीज़ ये वाली इसकी पेट्रोल माइलेज इसके ऊपर होती है। ये आपने जब लगाना है तो इसको आपने लगाकर आपने इसको फुल टाइट करके 3 चूड़ियाँ खोल देनी है। ये फुल टाइट करने के बाद आपने इसकी 2.5 चूड़ियाँ खोल देनी है। 1 2 और ये 2.5 चूड़ियाँ। ये 2.5 चूड़ियाँ खोलेंगे ना तो ये इसका कट ऐसे आ जाएगा। इसको भी आपने फुल टाइट करके 5 चूड़ियाँ खोल देनी है। ये 5 चूड़ियाँ खोल दिया हमने। जी दोस्तों ये हो गया सारी तरीका कार्बोरेटर की फिटिंग का। ये हमने अब इसको की कोली लगा देनी है ऐसे कि हमने नहीं और ये ट्यूब नहीं, ये हमने इसके अंदर ऐसे एडजस्ट कर देनी है। और ये वाला लॉक जो होता है, ये लॉक दोस्तों ऐसे ही लगाना है इसको। ये लॉक ऐसे आएगा, ऐसे आएगा इसके अंदर। ये दोस्तों ये देख लें, लॉक इसके अंदर लग गया। ये देख लें, इस तरह आपने लॉक लगाना है। ये देख लें, ऐसे लॉक लग गया इसका। ये ज़बरदस्त हो गई। ये सिलाई भी नहीं आ गई इसकी, ये ट्यूब भी नहीं आ गई। ये दोस्तों ऐसे आएगा ये इसके ऊपर। ये दोस्तों ये ऐसे कस गया ये। अब हमारा कार्बोरेटर फिट हो गया ज़बरदस्त। अब हम बाइक के ऊपर लगाएंगे। अब नया कार्बोरेटर लेने की ज़रूरत नहीं है, बाइक के ऊपर लगाएंगे, बाइक ज़बरदस्त चलेगी, एवरेज भी अच्छी देगी क्योंकि इसके स्लाइड ट्यूब भी हमने चेंज कर दिया है और वॉश करने का आपको तरीका भी सारा बता दिया है। आप भी अगर जब बाइक ख़राब हो तो आप ऐसे वॉश कर सकते हैं इसकी। दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आए हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।